यूपी के कन्नौज जिले में मौसम विभाग द्वारा भारी बारिश की चेतावनी जारी किए जाने के बाद अब कन्नौज जिले का प्रशासन भी हाई अलर्ट पर हो गया है। कन्नौज जिले के जिलाधिकारी शुभ्रांशु शुक्ला ने बेसिक शिक्षा अधिकारी को निर्देशित करते हुए कहा है कि 12 सितंबर को भारी बारिश की चेतावनी के चलते सभी स्कूल बंद कर दिए जाएं। जिलाधिकारी शुभ्रांशु शुक्ला के निर्देश के बाद कन्नौज के सभी सरकारी स्कूल 12 सितंबर को बंद कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि पिछले 2 दिन से लगातार कन्नौज में भारी बारिश हो रही है और आज सुबह भी कन्नौज में तेज बारिश हुई। कन्नौज जिले में लगातार हो रही बारिश से जनजीवन भी खासा प्रभावित हुआ है। साथ ही किसानों की फसलों को भी बड़ा नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है।